दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से जो है मिस्त्री ने यहाँ पर एकदम शानदार कार्य किया है। दोस्तों इस प्रकार से कार्य करके आप अपने मकान का जो प्लिंथ लेवल है उसे इम्प्रूव करते हैं, उसकी क्वालिटी को जो है बढ़ाते हो। जब आपके यहाँ पर बैक फिलिंग की हाइट ज़्यादा होती है, जब प्लिंथ लेवल की हाइट जो है ग्राउंड लेवल से 1 मीटर से ज़्यादा है, तो इस प्रकार से आपको कार्य करना चाहिए। नीचे स्टोन की मेसनरी करना चाहिए और उसके ऊपर आपको प्लिंथ बीम बनाना चाहिए, क्योंकि जब बैक फिलिंग करते हो तो उसका प्रेशर डायरेक्ट किसके ऊपर आता है, वॉल के ऊपर आता है, और वॉल जो है बाहर की साइड जाने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से आपके मकान के फ्लोर में सेटलमेंट हो जाता है। साथ साथ दोस्तों फ्लोर में क्रैक्स भी देखने को मिलते हैं। और अधिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।